सिर्फ इसकी 1 चम्मच खा लो और आपकी कितनी भी ज़्यादा सर्दी हो, खाँसी हो या फिर आपके गले में बहुत ज़्यादा बलगम जमा हुआ है, छींकते-छींकते आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं, नाक बह रही है और यहाँ तक कि आपको सिर में इतना ज़्यादा दर्द रहता है कि वो सहन भी नहीं हो रहा है, या फिर आपके घर में बच्चे हैं, उनको बहुत ज़्यादा सर्दी, जुकाम, बुखार जैसी समस्या है, या फिर कोई बुज़ुर्ग है जिसके फेफड़ों में बहुत ज़्यादा बलगम जमा हुआ है, बहुत ही ज़्यादा पुरानी उसको खाँसी है, सर्दी है या फिर गले में ख़राश है या फिर बदलते मौसम से आम जुकाम हो चुका है। इनमें से अगर कोई भी समस्या आपके साथ है तो आपको आज की ये रेमेडी ना ज़रूर देखनी चाहिए और इसको ज़रूर अप्लाई भी करना चाहिए, इसे खाना भी चाहिए, क्योंकि सिर्फ़ 3 चीज़ों से बनकर ये तैयार होती है और इसका जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अमेज़िंग है, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। ये बहुत ही ज़्यादा पुराना और हमारी दादी-नानी का नुस्ख़ा है, जो कि आपको देखिए बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। सिर्फ़ किचन की 3 चीज़ों का इस्तेमाल करना है आपको और यहाँ पर आप अपने लिए कितनी गज़ब की रेमेडी बनाकर तैयार कर लेंगे, जिससे आप अंग्रेज़ी दवाई खाते-खाते थक चुके हैं, सिरप पीते-पीते थक चुके हैं, लेकिन आपकी सर्दी, खाँसी बिल्कुल रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। महीनों हो गए, 10 दिन हो गए, 15 दिन हो गए या सालें बीत गईं। कुछ लोगों को तो इतनी ज़्यादा पुरानी खाँसी हो जाती है कि वो दवाई कर के थक चुके होते हैं, लेकिन उनकी खाँसी जाने का नाम ही नहीं लेती। तो उनके लिए ये रेमेडी बहुत ज़्यादा अच्छी है और इससे बच्चे से लेके बुज़ुर्ग तक सब खा सकते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हमने 20 काली मिर्च ली हैं। यहाँ पर आप काउंट करके डालिएगा, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। 1 पर्सन के लिए हम बना रहे हैं और कितनी भी ज़्यादा पुरानी हो, कितनी भी ज़्यादा, बस इतने से ही सही हो जाएगी, दोबारा बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो यहाँ पर मैंने 20 काली मिर्च को पीस लिया है और याद रखिएगा आपको ना तुरंत पीसनी है। ऐसा नहीं है कि आपके पास ब्लैक पेपर का पाउडर रखा है आप उसका इस्तेमाल कर लो, नहीं। क्योंकि जो जो चीज़ें होम रेमेडी के लिए आप एकदम फ्रेश तैयार करोगे ना, तो उसकी जो स्ट्रॉन्गनेस होगी वो बहुत ज़्यादा होगी और अगर आप उसे पहले से ही पिसा हुआ रखा रहेगा तो उसका इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलता है। हमने काली मिर्च को पीस लिया था, उसके बाद यहाँ पर मैंने रख लिया है तड़का पैन और उसमें डाली है 4 लौंग। ध्यान रखिएगा फूल वाली लौंग लेनी है और 4 ही लेनी है। 20 काली मिर्च और 4 लौंग लेनी है और इसे हल्का-सा गरम कर लेना है। ज़्यादा भी रोस्ट नहीं करना है। साथ ही साथ इसमें हमें 4 डालनी है पीपर, जिसे पीपल भी बोलते हैं, कोई-कोई पिपली बोलता है। आपके यहाँ क्या बोला जाता है मुझे कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर हमने 4 पीपल ली हैं और इनको भी अच्छे से गरम कर लेना है। देखिए लौंग जो होती है ना वो हल्की-सी आग में ही गरम हो जाती है, तो वो चटकने भी लगती है और पीपल भी हमें ज़्यादा नहीं गरम करनी है, क्योंकि पीपल जो होती है ना अगर आप डायरेक्ट उसे इस तरीके से पीसेंगे तो वो पिसेगी नहीं, बहुत ज़्यादा हार्ड होती है। तो इसलिए आपको इसे ज़रूर रोस्ट करना है और रोस्ट करने से ना इसकी पावर और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आपको सूखी खाँसी है, गीली खाँसी है, कोई भी खाँसी है ना, तो उसके लिए ये रेमेडी बहुत अच्छी है। अगर आपके जैसे किसी लोगों को ना क्या होता है कि दवाई अंग्रेज़ी खाने की वजह से कफ़ एकदम फेफड़ों में चिपक जाता है, जिसकी वजह से उनको साँस लेने में भी तकलीफ़ होने लगती है। तो उनके लिए ये पीपल ना उसी रेमेडी का काम करेंगी कि जैसे अगर आपके फेफड़ों में बहुत ज़्यादा बलगम जम गया है, वो साँस भी लेने में तकलीफ़ हो रही है, तो उसको ये बहुत जल्दी आपको आराम दिलाएगी। तो यही इन दोनों चीज़ों को हमने हल्का-सा गरम किया है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, 1 मिनट में हमारा काम हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए इन दोनों चीज़ों को मैंने इसमें डाल लिया है और इनको भी बढ़िया तरीके से हम कूट लेंगे। पीपल को थोड़ा-सा टाइम लगता है कूटने में, लेकिन पेशेंस के साथ में इसे कूटिएगा ज़रूर, क्योंकि अगर इसे मोटी-मोटी रह जाएगी ना तो बड़े जन तो खा लेंगे, लेकिन जो बच्चे होते हैं ना वो नहीं खा पाएँगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा तीखी भी होती है। तो बस इसलिए इसको कंटिन्यू थोड़ा-सा मेहनत लगेगी, पर इसे कूटिएगा ज़रूर और बिल्कुल पाउडर फॉर्म में आ जाएगी। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर मैंने इन दोनों चीज़ों को बढ़िया से कूट-पीस कर तैयार कर लिया है और हमने जो काली मिर्च का पाउडर बनाया था ना, उसी पाउडर में हम इसको भी डाल देंगे। तो देखिए इस तरीके से मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। अब इसे आप चाहे तो इसी सूखी फॉर्म में रख सकते हैं, लेकिन अगर इसकी एकदम परफेक्ट मेजरमेंट मैं आपको बताऊँ, तो इसको ना आपको इस तरह नहीं रखना चाहिए अगर आपको इंस्टेंट ही यूज़ में लेना है तो। तो यहाँ पर मैंने दोनों चीज़ों को कर दिया है मिक्स। मिक्स करने के बाद इस फॉर्म में आप रखना चाहें तो रख लीजिए, लेकिन मैं जिस तरीके से इस्तेमाल आपको बता रही हूँ, वो आपको इसके लिए आपको करना है, आपको लेना है शहद। यहाँ पर आपको ऑर्गेनिक शहद मिल जाए तो ज़्यादा बेस्ट है, लेकिन अगर आपके पास जो भी है वो ले लीजिए। अच्छा, शहद की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। ऐसा नहीं है कि बस आधा चम्मच ले लिया शहद या 1 चम्मच ले लिया, 2 चम्मच ले लिया, हो गया। नहीं, यहाँ पर आपको
20 काली मिर्च और 4 लौंग और 4 पीपल के हिसाब से आपको यहाँ पर 4 चम्मच ही शहद लेना है, क्योंकि जो शहद होता है ना उसकी तासीर गर्म होती है। ये बात हर किसी को नहीं पता होती, लेकिन जो शहद होता है उसकी तासीर गर्म होती है अगर उसे हम सही तरीके से इस्तेमाल में लें तो। ये हमारी सर्दी खांसी को, हमारी बॉडी में इम्यूनिटी को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो यहाँ पर देखिए 4 चम्मच मैंने शहद डाला है और इसे कर लिया है मिक्स। अब ये हमारी रेमेडी बनकर तैयार हो गई है 1 पर्सन के लिए। अगर घर में आपको 1 पर्सन है परेशान तो उसके लिए आपको इतना ही मेजरमेंट तैयार करना है। अब इसको कितना लेना है, किसके लिए कितना लेना है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो ये मैं आपको पूरा बताऊंगी कि बच्चों के लिए कितना लें, बड़ों के लिए कितना लें, बुजुर्गों के लिए कितना लें, और अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो कितना लें। क्योंकि देखिए प्रेगनेंसी वालों को जब खांसी हो जाती है तो उनको ही पता होता है कितनी ज़्यादा तकलीफ होती है, लेकिन इसे प्रेगनेंसी में भी ले सकते हैं। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि उनको, जो प्रेगनेंसी वाले हैं उनको पीपल नहीं डालनी है इसमें। आप लौंग ले लीजिए फूल हटाकर, काली मिर्च पूरी ले लीजिए और लौंग फूल हटाकर ले लीजिए। और उसके बाद देखिए छोटे बच्चे हैं, बहुत छोटे, जैसे 5 साल से ऊपर के बच्चों को ही देना है, तो आप देखिए 1/4 चम्मच इसमें से आप छोटे बच्चों को दे सकते हैं। और अगर आप थोड़ा सा यंग एज में हैं तो इस तरह से चम्मच को फुल भरकर ले सकते हैं। बुजुर्ग हैं तो थोड़ा और क्वांटिटी उनकी बढ़ा सकते हैं। इस तरीके से आपको ये लेनी है। लेनी कब है? इसको सोते समय लेना है बिल्कुल। इसके बाद आपने और कुछ नहीं खाना है, ना दूध, ना पानी, ना कोई और चीज़। मैं आपको खाकर भी बताऊंगी। हालांकि मुझे ना सर्दी है ना जुकाम है, लेकिन इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, इसीलिए मैं इसको खाऊंगी भी। क्योंकि फिर कुछ लोगों का कमेंट आएगा कि आपने तो खाया ही नहीं, ये हर कोई नहीं खा सकता, प्रेगनेंसी वाले भी खा सकते हैं। देखिए ये जो होम रेमेडी है इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसीलिए मैं इसको खुद खाकर आपको दिखाने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया। अब इसको ना आप 4-5 दिन कंटिन्यू लेते रहिए। रात को सोने से पहले 1 चम्मच भर के लेना है बड़े को। और बच्चों के लिए मैंने बताया जैसे कि 1/4 चम्मच लेना है। बुजुर्ग है तो थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं, या फिर 1 चम्मच ही बस काफ़ी रहेगी। और बस उसे आपको च्यवनप्राश की तरह खाकर सो जाना है। इसके बाद आपको ना तो कुछ नहीं लेना है बिल्कुल। जब आप बिल्कुल बेड पे सोने जा रहे हैं उसी टाइम पर आप इसे लीजिए। तो यहाँ पर मैंने इस चम्मच को पूरा फिनिश कर दिया है। इस तरीके से आप इसे खाकर बस रात को सो जाइए और इससे आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम सारा कुछ बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो और अगर आपके गले में बहुत ज़्यादा दर्द है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है, आपके सिर में कहीं पर भी है, उससे सारी में आराम मिलेगा। बस इसे आप कंटिन्यू 4 से 5 दिन तक खाते रहिए। तो आई होप मेरी आज की वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गाँव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको थैंक्स कर सकूँ। तो चलिए एक ऐसी नई सी अमेजिंग सी वीडियो के साथ मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।